अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है खुरम और आप देख रहे हैं के बर्ड ज़ोन। माशाल्लाह से शौक करें हमारे ग्रे जंगल फाउल का। ये पट्ठा है, इस साल माशाल्लाह से ब्रीड करेगा। इसकी आपको फीमेल का भी शौक कराते हैं। बहुत ही टॉप क्लास और आउटस्टैंडिंग पट्ठा है। ये कलर अभी ये बना रहा है अपने, ये कम अज़ कम अपने सारे जो कलर है साल 1.5 साल के अंदर अपने नुमाया करना शुरू कर देता है। ये देखें, इसके जो पर हैं वो देखें मुख्तलिफ़ कलर में निकल रहे हैं। ये पट्ठे की निशानी होती है कि अभी ये पट्ठा है। कुछ इसकी फ़ीमेल दिखाते हैं। ये देखें माशाल्लाह से ये इसकी फ़ीमेल है। ये बहुत ही खूबसूरत पेड़ है माशाल्लाह। इस साल बहुत अच्छी इंशाल्लाह ताला, अल्लाह ताला ने चाहा तो परफॉर्मेंस करेगा।